हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल कनमनी शर्मा। आज मैं अपने न्यू मोबाइल का अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ। इस मोबाइल में आपको क्या क्या स्पेसिफिकेशन है ये भी मैं बताऊंगा, और इस मोबाइल का कैमरा क्वालिटी कैसा है ये मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखा दूंगा। अगर आप लोगों को इस वीडियो में वो पसंद आया है तो प्लीज़ एक लाइक और शेयर ज़रूर करना, और जो लोग न्यू आए हैं वो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप लोगों को कैसा लगा इस वीडियो जरूर बताना। तो आज के लिए इतना ही। सभी को बाय बाय, सबा खैर, फिर मिलेंगे।